आज आपका भी गला खराब है, मैं देख रही हूँ आप गर्म हाँ, पानी थोड़ा गर्म पानी पी रहे हैं। आपको एक नुस्खा दे देती हूँ, छोटा सा घर जाके कर लीजिएगा, ठीक हो जाएंगे सुबह तक आप। बहुत सिंपल सा नुस्खा है सर, बहुत सहायक होगा मेरे लिए। हाँ, एक चौथाई छोटा चम्मच अदरक का रस, अदरक का, हाँ 1/4 टीस्पून, 1/4, हाँ 1/4 टीस्पून तुलसी का रस, तुलसी का रस, 1/4 टीस्पून हनी, शहद, तुलसी रस, और अदरक का रस, इनको मिला के पेस्ट बना लीजिएगा। हाँ जी, इसको आप स्वेलो कर लीजिएगा चढ़ सुबह जाए। तक।